हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम ये देखते हैं ये है फ्रिज। फ्रिज में आवाज़ आने के क्या क्या कारण हो सकते हैं। तो ये जो फ्रिज है इसके पीछे की कंप्रेसर चलता है, वाइब्रेट होता है, तो इसमें एक नॉर्मल आवाज़ आता है। लेकिन उसके अलावा आपके फ्रिज में कुछ ज़्यादा ही आवाज़ आ रहा है, तो कैसे आप चेक कर सकते हो। तो हमको देखना है फ्रिज के नीचे की साइड इसकी जो पैर होते हैं ये जमीन पर बराबर है कि नहीं, इसी तरीके से चेक कर लें। कई बार एक आध साइड थोड़े से जमीन से हल्के उठे हुए होते हैं और फ्रिज बार बार हिलता है, जिसके कारण से वाइब्रेट होता है, जिसके कारण से आवाज आता है। तो इसी तरीके से आप फ्रिज के चारों तरफ देख लें। ठीक है, अगर ये बिल्कुल ठीक है तो चलते हैं हम फ्रिज के पीछे की साइड। तो फिर फ्रिज के पीछे में कोई कोई फ्रिज में जाली लगा होता है, तो ये जो जाली है ये भी ऐसे आपस में ऐसे हल्के से वाइब्रेट होता है, जिसके कारण से ये आवाज करता है। तो इसकी जो पाइप लाइन वगैरह होते हैं, ये जो पाइप लाइन, ये देखिए ऐसे पाइप को चेक कर लो, कहीं ऐसे लग तो नहीं रहा है ऐसे, जिसके कारण से ये आवाज कर रहा हो ऐसे। ठीक है, तो इस चीज को चेक कर लो। अगर आपके फ्रिज में ऐसे जाली नहीं लगा है, ये देखिए मैं दिखाता हूं, तो ये है फ्रिज जिसमें जाली नहीं लगा है। तो ऐसे में आपको देखने हैं फ्रिज की कंप्रेसर के पास, ये देखो ये है फ्रिज की कंप्रेसर। और यहाँ पर कंप्रेसर के कई बार ये जो रबड़ वगैरह होते हैं वो कट जाते हैं। तो रबड़ के कटने की वजह से कंप्रेसर के जो ये वाला पार्ट है ये इसकी बॉडी में भी कई बार टकरा है, जिससे एक हल्की वाइब्रेशन साउंड आता है। तो आप उस चीज को चेक कर लें। रबड़ वगैरह कट गया है तो कुछ रबड़ वगैरह टिकाकर लगा सकते हो, जिससे आपके फ्रिज में आ रहे साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगे। अगर ये साउंड कंप्रेसर के अंदर से आ रहा है तो ऐसे प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होते हैं, कंप्रेसर चेंज कराना पड़ता है। इस वीडियो से जानकारी मिला हो तो वीडियो को लाइक शेयर करो। फिर से मिलते हैं कोई नई वीडियो में नई जानकारी लेकर।